भिड़ो भगोड़े किलर, तुम लोग क्या सोचा है कि जेल से भाग कर रहोगे ने मर्डर करोगे? ये पापड़ा और ठेपले की दुकान समझा है क्या? हम लोग की अबे क्या बोल रहा है ये? ए भाई ये पकड़ पकड़। अरे खड़ा क्या है? तान किलर को ही गन दे दी। कोई इतना बेवकूफ कैसे हो सकता है? इडियट। ओ वाह आबड़ू क्या वाले बच्चे मजे में ना भाई आबड़ू हाँ मेरे बच्चे सब मेरे बच्चे लोग सब मेरे बच्चे बच्चे काय का बच्चे बापू तेरा आबड़ू नायक नहीं नालायक हूँ मैं अरे खलनायक है तो दगड़ू हूँ ना लूलू अरे किलर सामने है पहचानता नहीं है धोती सीधा करने से फुर्सत मिले तब ने ए बापू रिटायरमेंट ले ले ये नर्सरी के बच्चे लोग के साथ में फुगड़ी खेल पो बाई पो गाड़ी पो